On behalf of our festival co-directors, Namita Gokhale, William Dalrymple, and all my colleagues at Teamwork Arts, I welcome you to this session of JLF Words Are Bridges 2021. The second wave of COVID-19 in India has caused enormous pain, suffering, and loss. We hope we can provide you all some strength and succor with a series like JLF Words Are Bridges that celebrates the indomitable spirit, diversity, and richness of languages, both Indian and international. We bring to you a plethora of original work, their translations, and an insight into each author's unique world. The series reinforces our vision to ensure the free flow of knowledge, information, and ideas during these troubled times. Ladies and gentlemen, we present today In My Voice, Manoranjan Vyapari. Manoranjan Vyapari in conversation with Arunava Sinha. The first of a trilogy, Manoranjan Vyapari's latest book, The Runaway Boy, follows Jibon and his spirit of survival through a refugee camp in East Pakistan to his escape to Calcutta. Translated from Bangla to English by V. Ramaswamy, the evocative and imagery-rich book is a gut-wrenching account of caste, politics, and poverty. Vyapari's extraordinary literary career is the stuff of legends, and he has recently been elected an MLA from Balagaur in West Bengal. His writings include Chhera Chhera Jibon, Itibrite Chondal Jibon, Omanushik, Onno Bhubon, and Motua Ak Mukti Shenarna. In conversation with translator Arunava Sinha, he talks about his life, his beliefs, his style of writing, and much more. Manoranjan Vyapari's family migrated to West Bengal in India when he was 3 from Borishal in Bangladesh. In 2014, Vyapari was given the Suprabha Majumdar Prize, awarded by the Paschim Bongo Bangla Academy. He received the Sharmila Ghosh Smriti Literary Prize in 2015. In 2018, the English translation of his memoir, Itibrite Chondal Jibon, Interrogating My Chondal Life, received the Hindu Prize for Nonfiction and was shortlisted for the Jio Mami Word to Screen Award. In 2019, he was awarded the Gateway Lit Fest Writer of the Year. He was recently appointed chairman of the newly instituted Dalit Sahitya Academy in Bengal. Several of his books will be appearing in Bengali, English, Hindi, and Malayalam in 2021. Two of his novels will be published in the US by the independent publisher Anti Books Club in 2022. His latest book is called The Runaway Boy, Chondal Jibon, Part 1. Arunava Sinha translates classic, modern, and contemporary Bengali fiction and non-fiction from Bangladesh and India into English. Over 50 of his translations have been published so far. His recent works include Kunal Basu's The Endgame, Bani Basu's Moon, Taslima Nasreen's Shameless, Desire for Fire, Modern Bengali Poetry in Translation, and the forthcoming Akhtar Usman Ilyas's Khwabnama. Our pleasure to present In My Voice, Manoranjan Vyapari, the indomitable Manoranjan Vyapari in conversation with Arunava Sinha. Namaskar, Manoranjan da. Namaskar. আপনি নির্বাচনে জেতার পর এই প্রথম আমাদের কথা প্রথমেই আপনাকে অভিনন্দন জানাই কংগ্রাচুলেশনস অন বিকামিং এন এমএলএ ধন্যবাদ আপনাকে এবং আপনি আক্ষরিক অর্থেই বলেছিলেন যে রিকশাওয়ালা থেকে এমএলএ ফ্রম সামওয়ান হু ইউজড টু ড্রাইভ আ রিকশা ইউ আর নাও গোইং টু বি সিটেড ইন দ্য লেজিসলেটিভ অ্যাসেম্বলি অফ ওয়েস্ট বেঙ্গল দ্যাট ইজ এ রিমার্কেবল অ্যাচিভমেন্ট আপনার এখন এই জায়গায় পৌঁছে আপনি আগে নিজেকে বলতেন লেখোয়াড় খেলোয়াড়ের মতো লেখোয়াড় হিন্দিতে বললে জেসে খিলাড়ি হতে আপ খুদ কো লিখাড়ি কেতে থে তো আব আপ এমএলএ বন গয়ে ইয়ে আব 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 ফর্ক কিয়া হোগা আপকে আপকে জিন্দগি মে আপনার লেখক সত্তা কোথায় যাবে এমএলএ তো অনেক কাজ এবং
আরো ইম্পর্টেন্ট প্রশ্ন যেটা, যে এমএলএ হিসেবে আপনি জীবনটাকে অন্যভাবে কিভাবে দেখছেন, লেখক যেভাবে দেখে তার থেকে, অ্যাজ এন এমএলএ হাউ ডাজ লাইফ অ্যাপিয়ার টু ইউ, হাউ ডিফারেন্ট ইজ ইট ফ্রম দ্য ওয়ার্ল্ড ভিউ অফ রাইটার? আচ্ছা, জো সব শুন রহে মেরে কো সবকো নমস্তে। মে লিখোয়ার মে পহলে লিখতা থা উন লোগো কি বাত জো দুঃখ হ্যায়, जो दबाए गए, जिनको कुचला गया, जिनको सताया गया, जिनको उनका आंसू को मैं बेचता था, उनका दुख दर्द को मैं बेचता था, उनके दुख दर्द को मैंने एक पुस्तक में लिखा, वो पुस्तक बेचा गया, उसमें कुछ रॉयल्टी हमें मिला। अभी एमएलए के बनने के बाद में हम पहले जो कर नहीं पाए, उनका दुख दर्द को दूर करने के लिए मेरे ओर से मैं कोई प्रयास नहीं कर पा रहे थे, अब मैं कर पाऊंगा कुछ लोगों को। अभी अभी बाढ़ आया था हमारे बंगाल में, जो पानी बारिश हुआ बहुत, आप लोग को पता है, तो बहुत लोगों को मैं हमारे सरकार की ओर से उन तक सहायता पहुंचाने के काम कर पाया। अपने आंखों से देखा किनका घर टूट गया, कैसा दुखी है वो, तो उनका घर को बनाने के लिए हमारे ओर से सही सही मायने में जो जिनका मदद मिलना चाहिए उनके तक मदद हम पहुंचा पाए। तो इसके लिए मैं मानता हूं लेखक सत्ता जो है वो तो मेरे अंदर जीवित रहेगा, वो तो मरने वाला है नहीं, लेकिन एमएलए होने के बाद में उन सब के लिए मैदान में उतर के कुछ काम करने का मेरे को एक मौका दिया गया, जनता ने दिया, तृणमूल दल ने दिया, दीदी ममता बनर्जी के दिया, दीदी को मैं प्रणाम करता हूँ, आभार मानता हूँ उनको, और आगे भी चलता रहेगा, मैं लिखता भी रहूंगा, लेकिन पहले जैसा उतना ज्यादा तो नहीं लिख पाऊंगा, लेकिन लिखूंगा तो जरूर, और जिन लोगों के लिए मैं लिखता था उनके लिए कुछ करने का जो मौका हमें मिला उसको भी मैं भरपूर फायदा उठाऊंगा, मौका उठाऊंगा। किंतु दादा আমি আপনাকে একটু একটু প্রভোকি করছি, আমার কেন জানি না মনে হয় যে এমএলএ আর লেখক একই মানুষের মধ্যে থাকা খুব মুশকিল, বিশেষ করে আপনার জাতীয় লেখা যেখানে প্রযোজ্য। For your kind of writing, it is very difficult for an MLA and a writer to live within the same person. আপনার কি মনে হয়? আমি এমএলএ তো নতুন হয়েছি, লেখক তো অনেক দিন আগের। আগে আপনি যেটা বলছেন সেটার তো পরীক্ষা আমি এখন কিছু পাইনি। লেখক হলে এমএলএ হওয়া যাবে না, বা এমএলএ হলে লিখতে পারা যাবে না, বা দুটোর মধ্যে কোনো বিরোধ আসবে, আপাতত সেই ধরনের কোনো বিরোধিতার সামনে আব তক উন বিরোধ কা সামনে হামে পড়না পড়ে নেই হ্যায়। হামে এসা নেই লাগতা হ্যায় কি এক এমএলএ অর এক লেখক ইন দোনো মে কি বিরোধ হো সকতা হ্যায়। লেখক সত্তা, লেখক সত্তা ও আপনি জগহ মে হ্যায়, এমএলএ সত্তা জো হ্যায় ও আপনি জগহ মে হ্যায়। হাম চাহতে কি ক্যা হ্যায়, হাম তো এহি চাহতে হ্যায় লিখন কে মাধ্যম সে হো ইয়া এমএলএ का माध्यम से भी हो, आम लोगों को, गरीब लोगों को, दबे कुचले लोगों को, शोषित दलित लोगों को मदद मिले, उनका हित हो। एक समय हम लोग इन समाज को बदलने का लिए एक जोखिम उठाया था, एक प्रयास किया था, वो फेल हुए, लोगों ने उसको पसंद नहीं किया। अभी क्या है, उन दुख दूर करने के लिए राज सत्ता में शामिल होने के बाद में हमारे हाथ में कुछ पावर आ गया, कुछ क्षमता आ गया, तो हम उनको दुख दर्द दूर करने के लिए कुछ कर पा रहे हैं। उनका पूरा जीवन तो बदल नहीं सकते हम, उतना ताकत तो मेरे नहीं है, लेकिन उनका दुख दर्द को कम करना, इतना क्षमता मेरे पास आया है हमारे क्षेत्र का, तो उसको मैं भरपूर उपयोग करूंगा। না, সে তো বুঝলাম মনোরঞ্জন দা, কিন্তু লেখক হিসেবে আপনার মধ্যে যে ক্রোধটা ছিল, আপনি যে যে কোনো বেপরোয়া ভাবে সত্যি কথাগুলো বলে দিতে পারতেন, এখন একটা রাজনৈতিক কাঠামোর মধ্যে এসে তো ওরকম ভাবে কথা বলা মুশকিল, আপনার সেই ক্রোধ রাখা মুশকিল, আর বেপরোয়া কথা তো বলতেই পারবেন না। সো ইফ অ্যাজ এন এমএলএ ইউ ক্যানট ডিসপ্লে দি অ্যাঙ্গার ইউ হ্যাড অ্যাজ এ রাইটার, ইউ ক্যানট বি রেকলেস উইথ দ্য ট্রুথ, you have to operate within the limitations of the political system, how will you survive as a writer? apni lekhok hishebe ki kore thakben na sob shomoy krodhi howa ta
जरूरी नए जे समय क्रोधेर दरकार जब हमारे गुस्सा का जरूरत था उस गुस्सा को हमने इस्तेमाल किया। आप लोग जानते हैं जो इतिवृत्त चंडाल जीवन जो पढ़े हैं वो लोग जानते हैं कि जिस समय जिन गुस्सा को जरूरत पड़ा हमने पीछे हटा नहीं उसको प्रयोग किया। अभी एमएलए बने हमारे गुस्सा हमारे पास है और हमारे लोगों को अगर अहित आए हम उनका हित के लिए कोई अगर उसमें सामने कोई रोड़ा खड़ा कर दे पहाड़ खड़ा कर दे विरोध करे तो फिर दोबारा वो उन गुस्से को मैं जिंदा करूंगा क्योंकि आम लोगों के आगे हमसे और कोई बड़ा नहीं है। हमारे दीदी ममता बनर्जी ने हमें जांचा परखा जाना अचानक से हमें एमएलए टिकट दे या ऐसा तो बात नहीं है। हमारे जिंदगी के बारे में उन्होंने जाना और जान के हो ना हो उनके मन में आया कि इन मनोरंजन का जो गुस्सा है इसका समाज के हित में उपयोग करना चाहिए तभी तो हमें टिकट दिया। टिकट के लिए चुनाव में खड़ा होने के लिए हजारों लोग लाइन में खड़े हैं हम तो लाइन में थे ही नहीं फिर भी दीदी हमें क्यों बोला कि तुम्हें चुनाव में लड़ना है। इसलिए बोला कि हमारे जिंदगी आप सब जानते हैं उनको पास भी वो खबर पहुंचा होगा कि हम किस तरह का व्यक्ति है तो वो गुस्सा जो है दीदी चाहते हैं कि समाज का हित में उसका उपयोग हो और उसका हम उपयोग करेंगे भी अगर हमारे लोगों को दलित और दरिद्र गरीब लोगों की हित में हित काम करने के लिए अगर कोई बाधा आए कोई भी कोई बाधा खड़ा करे तो फिर तो हम उन गुस्से को फिर से दोबारा। वैसे भी ममता बनर्जी भी कुछ कम गुस्सा नहीं दिखाते हैं तो सही बात है और मैं उनका भाई हूँ। आपके एक मजे की बात अभी बता दूं आपको सुनने की बड़ा अच्छा है। एक दीदी का एक अपना भाई है जो उनका मौत हो गया देहांत हो गया उनका और एक न्यूज आया उसमें मेरे फोटो चिपका दिया कि ये मैं मर गया और मेरे को उन न्यूज वाले ने ममता बनर्जी का भाई बना दिया यूट्यूब में वो बहुत दिन तक था भी है कि नहीं पता नहीं तो मैं उनका भाई बन गया हूँ। और दीदी का जो गुस्सा है हमने भी देखा उनका जो गुस्सा है इन गुस्सा तो होना ही चाहिए अगर आप आम लोगों से प्यार है मोहब्बत है तो आपके अंदर इन गुस्सा तो आना ही चाहिए उनके अंदर उस गुस्सा है। ठीक है अभी आप बात करते हैं हम आपके नए किताब के बारे में नए यानी अंग्रेजी में नए एंड ये भी आपका पहला किताब है जो पहले अंग्रेजी में आया इससे पहले बांग्ला में मैगजीन में पब्लिश हुआ है लेकिन किताब तो नहीं बना है अभी बनने वाला है तो इस किताब का अंग्रेजी नाम है ये 3 पार्ट है ट्रिलॉजी चंडाल जीवन ट्रिलॉजी और ये पहले पार्ट है द रनअवे बॉय। तो ये जो किताब है ये आपके अपने आपका ऑटोबायोग्राफी भी आप लिख चुके हैं तो ये इसके साथ क्या संबंध है आपके ऑटोबायोग्राफी के साथ इस फिक्शन नॉवेल का क्या संबंध है? ये संबंध ये मैं पहले ये मेरे आत्मकथा ये भी है ये मैं लिख रहा था उपन्यास के रूप में लिख रहा था तो 4 खंड जो है वो निकल चुके 4 बार निकलने के बाद में एक प्रकाशक ने कहा कि ये बहुत बड़ा हो रहा है तो जैसे मान लीजिए दूध और छाना उसमें अगर निकल दिया जाए उन्होंने कहा कि ये तो दूध है उपन्यास लिखने के लिए बहुत सारे अलंकार उदाहरण उपमा बहुत सारी चीज डालना पड़ता है लेकिन उन्होंने कहा कि अब आत्मकथा एकदम ठोस चीज को इकट्ठा कर दो हम उसको सच्चा बनेंगे तो कथा वही है और ये उपन्यास है जो जिसमें अलंकार उपमा उदाहरण तमाम मैं और मेरे को बीच में रख करके तमाम जो समाज के जो चारों तरफ उसके ऊपर में थोड़ा निगरानी रखने का हमने प्रयास किया तो ये उस पुस्तक में और उपन्यास में यही अंतर है ये उपन्यास है और वो सिर्फ आत्मकथा है जो कि वही दूध और छानार जो पार्थक्य एटा दूध ओटा छाना घर पालन ছেলে মনোরঞ্জন ব্যাপারীর চন্ডাল জীবনের 3টে ভাগ আছে সেই প্রথম ভাগের একটা ছোট অংশ পড়ে শোনাচ্ছি। হেমডাক্তার আগেই জানতো জীবন কি বলতে পারে
হয় নমো নয় পোদ, রিফিউজি ক্যাম্পে এরা ছাড়া আর থাকেই বা কারা? তবু জিজ্ঞাসা করেছিলেন, কারণ কিছু একটা বলে কথা শুরু করে তবে তো আসল কথায় পৌঁছবেন। হেম ডাক্তারের মুখ দেখতে পাচ্ছে না জীবন, তাই তার মনে হয় সে বোধহয় শুনতে পায়নি, তাই একটু জোরে আবার বলল, মোর বাপে কইছে মোরা উষা যাইত। ঠিক আছে বলে সামনে টর্চ ফেলে যত দূর আলো যায় দেখে নিয়ে ধীরে ধীরে বলে হেম ডাক্তার, দেখ আমি ডাক্তার মানুষ, যারই রোগ হোক আমি তার চিকিৎসা করি। আমি এসব জাত-টাত মানি না, মানুষের খালি দুই জাত, মেয়ে আর ব্যাটা ছেলে। তবে বাড়িতে তো অন্য আরও লোকজন আছে, তারাই সব মানে টানে, তাছাড়া বাড়িতে ঠাকুর ঘরও আছে। সেই জন্য বলছি তুই যতদিন থাকবি একটু সাবধানে থাকবি, এটা সে তাই হাত দিবি না, ছুবি না। ছেলে মানুষ তুই তো জানা নেই বামুন বাড়িতে থাকলে কেমনভাবে থাকতে হয়, তাই বুঝিয়ে বলছি যতদিন তোর ইচ্ছে থাক, খাওয়া দাওয়া কর, কোনো মানা নেই, এক কোনায় চুপচাপ পড়ে রইবি, কেমন? তোমাকে বাড়ি বুঝিয়ে অনেক ভাত। এ কথা কেন রে? কইলে না আমারে রোজ ভাত দিবা? মুচকি এসে বলেন হেম ডাক্তার, এমনি এমনি কি কেউ কাউরে খাওয়ায়? চালের কত দাম জানিস? আর কেউ কি কোনো বাড়ি মাসের পর মাস এমনি এমনি কি খায়? বল খায়। সে যদি তুই খাস বসে বসে তোর পায়ে বাদ ধরে যাবে, কি করবি তুই? ছেলের মতো আমার বাড়ি রইলি, কটা গরু আছে তাদের একটু খড় জল দিলি, মাঠে একটু চড়াতে নিয়ে গেলি, পারবি না? না পারলে আর কি করবি, চলে যা। আর যদি পারিস যতদিন তোর মনে চায় থাক, খা। মানুষ আজকাল আর আগের মতো খাটতে চায় না, সেই জন্যই না খেয়ে মরে। যে খাটতে পারে তার কোনো দিন না খেয়ে থাকতে হয় না। আমার কত বয়স বলতো? 52 বছর, এখনও 18 ঘন্টা কাজ করি, সেই জন্যই ভালো থাকি। বললি না আমার বাড়ি অনেক ভাত, সব আমার পরিশ্রমের ফল। জীবন নিরুত্তর থাকায় বুঝে যান হেম ডাক্তার সে থাকবে, তার পায়ে বেরিয়ে পড়িয়ে দেয়া হয়েছে। সময়টা বড়ই ক্ষুধাক্রান্ত, এ সময় ভাত শব্দটার গায়ে জড়িয়ে আছে বশীকরণের মোহিনী জাদু, যার সামনে উচ্চারণ করা যায় সেই নত হয়ে পড়ে। কথা বলতে বলতে হাঁটা পথ ফুরায়, এসে যায় হেম ডাক্তারের বাড়ি। ঘরের দরজা ভিতর থেকে বন্ধ, কিন্তু জানলায় কুপি জ্বলছে। দরজার সামনে দাঁড়িয়ে জোরে জোরে হাঁক মারে হেম ডাক্তার, ও গায়ত্রী মা কই গো, ঘুমিয়ে পড়লে নাকি? ওঠো, উঠে দরজাটা খোলো। যে দরজা ভিতর থেকে বন্ধ ছিল সেটা খুলে কুপি হাতে উঠোনে নামে এক মাঝবয়সী মহিলা, গায়ে ব্লাউজ নেই কিন্তু গলায় সোনার চেন আছে। সেই মহিলা হাই তুলে ঘুম জড়ানো চোখে জীবনকে দেখে বিস্মিত বলে, এটাকে নিয়ে এলাম, কোথায় পেলে? বাড়ি কোথায়? বাড়ি থাকবে কোত্থেকে? ক্যাম্পে থাকে, টিকবে তো? বড্ড ছোট, আগেরটার মতো একটু বড় হলে ভালো হতো। বড় আর কোথায় পাবো, এই নিয়ে কাজ চালাও, পরে দেখা যাবে। এর ঘটনাগুলো তো সত্যি, দিজ আর অলসো ট্রু ইনসিডেন্টস ইন দ্য ইন দিস নভেল। হ্যাঁ, এই ঘটনাগুলোও সত্যি, কিন্তু এই ঘটনাটা সরাসরি বলার জন্য আমাকে একটা রূপকের আশ্রয় নিতে হয়েছে। এটাতে সরাসরি আমি, এই আমি শব্দটা উচ্চারণ করা যায়নি। একটি চরিত্র, কোন একজন লোক, জীবন, সেই জীবনের আড়ালে দাঁড়িয়ে নিজের কথাগুলোই বলি। এবং আপনার এই চরিত্রে দুজন চরিত্রেরই নাম অত্যন্ত রূপক, জীবন এবং গরিব। টু ক্যারেক্টার্স আর নেম জীবন মিনিং লাইফ এন্ড গরিব মিনিং পুয়ার। এই নামগুলো কেন কেন বাছলেন? হোয়াট মেড ইউ চুজ দিজ নেমস? গরিব দাস জীবনের বাবা। গরিব দাস হচ্ছেন এই আমাদের যে সমাজ ব্যবস্থার মধ্যে থেকে উঠে আসা একজন এমন মানুষ যে যার এরকম নাম তো আসলে জীবন কারোর নাম হতে পারে, গরিব তো কেউ নাম দেয় না নিজের ছেলের। সেটা দিতে পারে, হতে পারে, সাহিত্যে সব হতে পারে, আমি সব নামই দিতে পারি। আর যদি আমার ক্যারেক্টার, কোন একটা ক্যারেক্টারের নাম আমি লাতখোর দিতে পারি, লাতখোর কি কোন, কিন্তু লাতখোর ওইরকম একটা জীবন যে সবাই তাকে, যে কেউ মারছে জেলখানায়, জেলখানায় তার নাম ছিল লাত, কিন্তু জেলখানায় তার নাম লাতখোরই ছিল, সবাই লাতখোর বললে কে বলতে পারত? আমার সাহিত্যের প্রয়োজনে আমি একটা নাম সেটা মানুষের মনের ভিতরে পৌঁছে যাওয়া, প্রবিষ্ট হয়ে যাওয়া আর কি, সেজন্য যে ধরনের নাম বা যে মনে হয়েছে তখন আমার সেটাকে আমি ব্যবহার করেছি, সেটা এখন বুঝতে পারবে হয়েছিল কি হয়নি। একটু একটু বলে দিই, আপনি যেটা বললেন, I was asking him about the fact that he's named one of his characters literally poor and that no one would normally call their son by that name. And he said that for the purposes of literature, any kind of naming is possible. For example, he has a character name, and this is difficult to translate, Lathkor, essentially someone who is kicked around. And this is a person who acquired that name by virtue of the behavior that was meted out to him when in jail.
So Manoranjan has used all these names as the real names of his characters, and he feels that as a writer he is perfectly entitled to do that. और इसी में तो शायद जो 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 आप लिखते हैं और जिंदगी के बीच में जो फर्क है वो निकल आता है। अभी देखिए एक एक व्यक्ति का जिंदगी एक एक तरह है, आप भी इस दुनिया में हैं, हम भी हैं, हमारे जो अनुभव आपके पास नहीं है, आप पास नहीं है, हमने जो जिंदगी जिया, हमने जो जिंदगी देखा, हमें लगा कि इन जिंदगी को बारे में लोगों को बताना चाहिए, हमें लग रहा था उस समय कि इस तरह का जिंदगी, बाद में पता चला कि इस तरह से भी खतरनाक भयंकर और भी बहुत लोगों की जिंदगी है, लेकिन हमें लग रहा था कि दुनिया में सबसे दुखी हम है, सबसे कष्टदायक जीवन हमें जीना पड़ रहा है, तो हमने सोचा कि ये हमारे ऊपर अन्याय हो रहा है और अन्याय जो कर रहा है उनका मुखौटा जो है हमें खुलना चाहिए। तो लिखन के क्षेत्र में जब हम आए तो हम उसी को लिखने को शुरू किए। हमारे तमाम कहानियां, तमाम उपन्यास जितने भी निकला आप सब पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं मेरे को पाएंगे, कोई भी पुस्तक मेरे से अछूता नहीं है, किसी और का ऊपर में कोई पुस्तक लिखा गया लेकिन उन जो घटना की जो चित्रण वर्णन हमने किया वो हमारे खुद का अनुभव। तो हमने सोचा कि हाँ हमारे ये सब कहानी जो है इतने साल तक जो लोग लिखते आए वो सब बाबू समाज के लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, हमारे जिंदगी के बारे में उनका जानकारी इतना नहीं है, वो जानते नहीं है। उनका पुस्तक पढ़ने के बाद में हमने देखा कि वो हमारे बारे में, हमारे सत्य के बारे में, जीवन सत्य के बारे में उनके पास उतना अनुभव नहीं है। हमने सोचा कि हमारे जो अनुभव है हम अगर सही इसको चित्रित करें तो लोग इसको पसंद करेंगे और पढ़ेंगे और जान भी पाएंगे कि इस तरह भी लोग इस दुनिया में जिंदा है। तो उसी प्रेरणा से हमने लिखते गया। तो ये जो आप कह रहे थे ना, जो बाबू लोग ने लिखे हैं, जो अपने अपने किताबें और जैसे आपके समाज के लोगों भी है मौजूद उन किताबों में, तो वो कैसे देखते थे आप, आपके आप जैसे लोगों को किस तरह आपको दिखाते थे अपने किताब में? और वो जब आपने पढ़ा तो आपका क्या हुआ, मनुभव क्या हुआ, क्या महसूस किया आपने, गुस्सा आया कि नहीं, क्या हुआ? हाँ, गुस्सा तो आया क्योंकि हमारे जीवन के बारे में उन्होंने जो लिखा हमारे जीवन से मेल नहीं खाता है। उनको लगा कि हमारे जीवन ऐसा है, वो दो तल्ला का खिड़की से देखा एक रिक्शा वाला जा रहा है रिक्शा चला सके और वो गिर गया रास्ते के ऊपर, उनको लगा कि ये दारू पी के गिरा। लेकिन वो जो कई दिन से भूखा है, उनका जो बीमार है, ये चीज के बारे में उनको जरा से भी जानकारी नहीं है। रिक्शा वाला मतलब दारू पीने वाला, गिरा मतलब नशा में गिरा, लेकिन वो जो उसका जो तबीयत खराब है, वो जो बीमार है कुछ कितने दिनों से, वो कितने दिनों से खाना खाए नहीं, ये उनको दिमाग में आता ही नहीं है। और कोई भूखे लोगों का बात वो लिखती भी है, भूख होता क्या है, कैसे एक जिन आदमी भूखे हैं उसका क्या कष्ट है, इस बारे में उनको उन्होंने देखा कि उनका माता जी या उनका पत्नी जी कोई पूजा के लिए वो उपवास रहते हैं, लेकिन वो उपवास रहना और एक का घर में चावल नहीं है, चारों तरफ चावल के लिए वो भटक रहा है, बच्चे रो रहा है, वो खुद नहीं दो तीन दिन तक खाए नहीं, उसका दर्द कैसा होता है, ये उनको जानकारी नहीं है। तो हमने देखा कि ये चीज को हमें लोगों के सामने लाना चाहिए। आप जिन भूख के बारे में जानते हो, हमारे भूख आपसे बहुत दूर है। अभी देखिए रविंद्रनाथ टैगोर जी बहुत बड़े कवि और साहित्यकार भी रहे, पूरी दुनिया भर के सब लोग उनको पढ़ नमन करते हैं, हम भी करते हैं। ये जो 2 बीघा जमीन के उपेन जो है उसका 2 बीघे जमीन छीन लिया और वो संत बन के बाहर निकल गया। हम चंडाल है, हम क्रोधी है, हमारे जमीन अगर कोई छीन ले तो हम साधु संत बन के बाहर जाने वाला भाग जाने वाला नहीं है। आपने देखा सिंगूर को, आपने देखा नंदीग्राम को,
हम भागने वाले में नहीं है, लेकिन उनको लगा कि ये सब छोड़ के हमारे लोग संत नहीं बनते हैं, हमारे जब जीने का साधन छीन जाता है तो क्या करते हैं, ये सिंगर वाले करके दिखा दिया, नंदीग्राम वाले करके दिखा दिया, अभी भी कई जगह का मैं नाम नहीं लूंगा लेकिन आपको मालूम है जमीन छीनने का प्रयास किए जा रहा और वहां की क्या लड़ाई चल रहा आप देखी रहे, तो ये सब चीज हमने हमने लिखा। हाँ सही है, तो जरा जरा उच्च श्रेणी लोक তারা সবসময় দেখাতেন যে নিম্ন শ্রেণীর লোকেদের তারা খুব উদার, তারা খুব মহৎ, তারা হয়তো উচ্চ শ্রেণীর লোকের থেকে বেশি মহৎ, কিন্তু আসলে তাদের ভেতরে যে রাগ, যে ক্রোধ, যে লড়াকু মনোভাব, সেগুলো তারা কখনোই বার করে আনতেন না। সো দিজ আপার ক্লাস রাইটার্স অলওয়েজ শো দ্য সো কল লোয়ার ক্লাস পিপল অ্যাজ বিং ভেরি জেনারেস অ্যান্ড ওয়ার্ম হার্টেড অ্যান্ড ওপেন, বাট নট অ্যাজ ফাইটার্স, নট অ্যাজ পিপল হু উইল রেজিস্ট, নট অ্যাজ পিপল হু উইল গিভ ব্যাক অ্যাজ গুড অ্যাজ দে আর গেটিং। সেখানেই গন্ডগোলটা। আমার যেটা মনে হয় যদি আপনি জানেন, আপনার খোঁজ নিতে হবে না, বাংলার বাংলাতে যারা লিখতে এসছে খুব কম লোকই আছে যারা আমার মতো জীবন যাপন করে এই লেখালেখির জগতে এসছে আর এতদিন 40 বছর লড়াইটাকে জারি রেখেছে। বহুত লোক আয়ে মেরে যায়, বহুত রিক্সাওয়ালে এসে ভি আয়ে, সবজি বেচনে ওয়ালে ভি আয়ে, और ऐसे ही लोग आए लिखने के लिए, एक दो पुस्तक लिखे भी है, एक दो कविता लिखे भी है, वो लोगों को पसंद भी आया, लेकिन वो ज्यादा दिन तक इस लड़ाई में टिक नहीं पाए क्योंकि उनका भूख उनको भागा के ले गया कोई दूसरी जगह। तो ऐसा हुआ लेकिन हमारे पास कुछ था नहीं पकड़ने का, एक लेखन ही था हमारे जीने का साधन, जीजी भी था वही था हमारा। तो ये लड़ाई में जब हम शामिल हुए और हमने जब लड़ना शुरू किया तो हमने ये देखा कि हमारे इन दलित में से भी कुछ लोग जो दलित है लेखन के क्षेत्र में जो आए वो भी बाबू समाज से ही है। हमारे एकदम निची तबके जो लोग हैं इन समाज से नहीं है, है दलित लेकिन वो है सच्चल और संपन्न परिवार के, उनका लेखन भी हमारे जीवन जो है सही मायने में चित्रित नहीं हुआ। तो हमने सोचा कि हमारे ऊपर एक ऐतिहासिक इसको हमें लिख, अंदर से हमको ऐसा लगता था कि हमें ही ये काम पूरा करना है। हम करते गए और कल तक इस लड़ाई में हम टिके रहे, नतीजा जो कुछ अब आपका सामने है। তো আপনার এই নতুন উপন্যাস যেটা ভি রামস্বামী অনুবাদ করেছেন এবং অসাধারণ অনুবাদ করেছেন, এটা এইটার মাধ্যমে এখন আরো অনেক লোক জানতে পারবে আপনার এই জীবনের কথাটা, তারা হয়তো আপনার আত্মজীবনী পড়েনি কিন্তু উপন্যাস বলে আরো বেশি লোক হয়তো পড়বে গল্পের বই হিসেবে। আপনার কি মনে হয় তাতে কি প্রতিক্রিয়া হবে? ইউ নো নাও দ্যাট ইউর বুক হ্যাজ বিন ট্রান্সলেটেড সো ওয়েল, সো এলিগেন্টলি বাই ভি রামস্বামী, many more people will come to learn about, know about your life because it is now being presented in the form of fiction. Many people are perhaps not inclined to read autobiography, but they'll read storybooks. So what kind of response and reaction are you expecting? Ek seminar mein, wo Bangla Academy mein seminar hua tha, to wahan ye hamara atmajivani lekar ke wahan log sawal kar rahe the। एक ने पूछा कि इसमें सच्चाई क्या है, वो जो इंटरग्रेटिंग माई चंडाल लाइफ उसके बारे में मैं बोल रहा हूं कि उसमें सच्चाई कितना है। तो हमने उनको कहा कि सच्चाई उतना है जितना आप विश्वास करेंगे, आप जितने को सच्चा मानेंगे उतना ही सच्चा है, क्योंकि एक आदमी 10-10 बार मौत का सामने से बच के निकल पाता है ये लोग विश्वास तो नहीं करेंगे। उपन्यास कहानी और सिनेमा में भी ये सब चीज होता है, जिस तरह हमने बार बार मरते मरते बच गया ये सिनेमा में होता है, सही में होता है या नहीं होता लोगों को विश्वास करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन हम उनको कैसे विश्वास कराऊं कि उस जिंदगी हमने जिला, तो उसको हम बोलते हैं कि आप जितना विश्वास करोगे
उतना ही सत्य है, और जितना विश्वास ना करो वो सत्य नहीं है। इन पुस्तक के बारे में भी हमें वही कहना है, आप इसको पढ़ेंगे उस उपन्यास का मजा आप लेना चाहे, और आप कहें ये एक अच्छे उपन्यास लिखा गया तो ठीक है ये उपन्यास है, आप इसको पढ़ेंगे और बोलेंगे नहीं ये किसी का आत्मकथा है आपको अच्छा लगेगा या आपको दुखी करेगा, दुखी करेगा। इन पुस्तक आपको कुछ देर तक के लिए सोचने का मजबूर करेगा तो ठीक है, आप इसको कुछ भी मान सकते हैं, आत्मकथा मान सकते हैं, उपन्यास भी मान सकते हैं, वो आपके ऊपर है। हम आपको कैसे विश्वास कराऊं, एक घटना आप उठा के ऐसा हो ही नहीं सकता, कैसे हो सकता है, आप तो बहस करें तो आप हमारे वो काम नहीं है कि आप बहस करेंगे और आपसे हम लड़ते रहे, आपको जितना लागे विश्वास करना उतना आप विश्वास करो। एक इतना मान के चलो एक अनपढ़ आदमी इतना मोटा एक पुस्तक लिख दिया, इसके लिए एक बधाई का पात्र तो एक एक कहा दादा आपने तो अभी तक 20 के ऊपर किताब लिख चुके हैं, 24 हो गया। हाँ नहीं वही बात है कि कभी कभी स्कूल भी गए नहीं, और एक पुस्तक जो कि अंग्रेजी में दुनिया भर का सबसे श्रेष्ठ भाषा में आ गया, तो इसके लिए हमें पाठक। दूसरी बात अगर ये हालांकि इसमें कुछ तो अच्छा हमने लिखा, नहीं तो एक ट्रांसलेटर जो है नमर स्वामी दादा वो बहुत बड़े ट्रांसलेटर है, अरुणव दादा जैसा ट्रांसलेटर है, इन्होंने हमारे पुस्तक को ट्रांसलेट किया तो कुछ तो इसमें है, हम क्या लिखते मालूम नहीं, लेकिन उन्होंने तो सोचा कि इसको ट्रांसलेट करके वो जो ये गन पाउडर इन द एयर हो या ये रनवे बॉय हो या वो इंटरग्रेटिंग माय जनरल लाइफ हो, जिन्होंने ट्रांसलेट किया वो तो साहित्य क्षेत्र में तो बहुत बड़े बड़े दिग्गज हैं, तो उन्होंने जब किया इसको तो कुछ तो है, ये तो उनको लगा, तो इसके लिए एक तो उसके लिए मैं खुश हूँ, इतने बड़े बड़े लोगों का दिल में थोड़े से जगह तो बना लिया इस पुस्तक, यही है और क्या। आपके इस किताब में ना एक चीज जो है मुझे बिल्कुल आशा नहीं मिला कहीं है, मैं पढ़ते रहा किताब বইটা পড়ে যাচ্ছি, কোথাও কোনো আশার আলো পাইনি এই বইটাতে, ইংরেজিতে যাকে বলে ব্লিক, রিলেন্টলেসলি ব্লিক, মানে পড়ে কিছু একবারও মনে হচ্ছে না যে আচ্ছা কিছু একটা ভালো হতে পারে, এইবার ওদের দুঃখ বুঝবে, এইবার ওদের কষ্ট বুঝবে, কিন্তু না কিছুতেই সেটা হচ্ছে না। ইন দিস বুক ইউ হ্যাভ নট অ্যালাউড দ্য লাইট অফ হোপ টু শো থ্রু এনিওয়্যার, তো ইসকা ইসকা ওয়জহ ক্যা হ্যায়, কহীন নেই দিখা রহে, আপ তো উপন্যাস তো আপ তো দিখা সকতে থে আগার চাহতে থে কি হ্যাঁ কুছ আচ্ছা হোগা, लेकिन ये पढ़ के नहीं लग रहा है कि इनका कुछ अच्छा होने वाला है। अभी क्या ये पुस्तक का 3 और निकलने वाला है और चौथा भी लिखा जाएगा, वो दीदी जो पीछे जो फोटो आप देख रहे हैं तो दीदी मेरे पीछे आ गया, यानी कुछ अच्छा तो हुआ, कुछ अच्छा हुआ तभी तो हम हैं, ये कुर्सी में बैठे हैं दीदी पीछे, तो सब बुरा है है नहीं, लो हिम्मत मत हारो, मैंने हार मत मान लो, हिम्मत को मत छोड़ो, लड़ते जाओ, लड़ते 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 एक दिन तो सही जगह में पहुंच पाओगे, और आप खुद को अगर अंदर से कोई अगर लोग हार जाए कि नहीं हमसे कुछ होगा नहीं, हमने कुछ नहीं कर सकते, तो आपसे कुछ नहीं हो सकता, और आप अगर सोचोगे ये हम कर सकते हैं, ये काम हम कर सकते हैं, तो आपके अंदर से एक ऊर्जा एक ताकत ऐसा पैदा होगा कि आप करके ही दम लोगे, तो ये हारे हुए लोगों की कहानी है, लेकिन अंत में जाके हमें तो हारते नहीं है। आपका आपका दादा मनोरंजन दा, आपका विजन क्या है, आप क्या देखते हैं, क्या क्या ख्वाब देखते हैं दलित लोगों के लिए, हमारे देश के दलित लोगों के लिए क्या ख्वाब है आपका, क्या चाहते हैं आप आज से 20 25 30 साल जितना भी हो, उसके बाद कहां पहुंचे? चाहते तो यही है लेकिन हमारे चाहने से होगा क्या, लेकिन फिर भी हम तो चाहते हैं कि हर एक का खाना मिले, वस्त्र मिले, कोई नंगा ना घूमे बिना वस्त्र के, हर का दवाई मिले, इलाज मिले बीमारी का, हर का पास मकान हो रहने के लिए, हर का सम्मान मिले इन समाज में देश में, हम यही चाहते हैं,
राजनीतिक क्षेत्र में जब हम पहले रहे, पहले पहले उसके बाद लेखन क्षेत्र में, तो तमन्ना तो यही था कि एक नया समाज ऐसा बने कि हर लोग सुखी हो, थोड़ी सी मुट्ठी भर लोगों के लिए विश्व भर के लोग दुखी है, भारत का भी थोड़े से लोगों के लिए बहुत ज्यादा लोग दुखी है, विश्व भर में भी यही बात है। इन लोगों को, ये जो ताकतवर बन गए हैं, लोगों को जो लूट के जो अपने झोली भर लिए है, तमाम व्यवस्थाएं इनके मदद में जा रहा है, इनके पक्ष में जाता है। हम लोग चाहते थे कि ऐसा एक व्यवस्था बनाए कि आम लोग हर कोई सुखी हो, किसी इंसान के कारण की नहीं, किसी इंसान को दुखी ना होना पड़े। हमारे मेहनत का जो सही मायने में जो मजदूरी, तो हम भूखे नंगे नहीं रहते, लेकिन हमको भूखे नंगे रख करके किसी ने 10 लाख रुपये का सूट पहनते हैं, 8,500 करोड़ रुपये का हवाई जहाज में उड़ते हैं, 1.5 लाख रुपये का मशरूम खाते हैं, ये होना नहीं चाहिए। हम लोग चाहते हैं कि इन व्यवस्था को कहीं ना कहीं इसको रोकना चाहिए, आम आदमी को आगे आना चाहिए। तो फिर आपको क्या लगता है कि ये राजनीति के माध्यम से हो सकता है या पूरा समाज को ही बदलना है? मतलब राजनीति तो समाज बदलना नहीं चाहता ना, वो उसी के अंदर रह के थोड़ा थोड़ा इंक्रीमेंटल चेंजेस करता रहता है। राजनीति समाज को बदलना चाहते हैं, सही राजनीति हो तो। राजनीति किस लिए? इन समाज में सुधार लाने के लिए ही। लेकिन ऐसे ऐसे लोग राजनीति में खूब पड़ते हैं कि जो सुभावना है, जो अच्छे काम है, उसको गलत दिशा में मोड़ देते हैं। लेकिन राजनीति का उद्देश्य तो यही रहा सब समय कि आम लोग, देश के तमाम नागरिक का हित हो, वो सुखी हो। लेकिन राजनेता लोग, कुछ कुछ राजनेता लोग इतना क्षमता वो अपने हासिल कर लेते हैं कैसे वैसे भी करके, तो लोगों को और भी दुखी कर देते हैं। तो इसके लिए तो लोग, आम लोग को जागरूक होना पड़ेगा, आम लोग को सचेत होना पड़ेगा, अपने अधिकार के लिए उसको लड़ना पड़ेगा। आम लोग तो लड़ते नहीं है ना, आम लोग भरोसा करते हैं कि कोई नेता हमारे लिए लड़ देगा, कोई गुरुदेव हमारे लिए लड़ देगा, कोई भगवान है मंदिर में बैठ के वो हमारे लिए कुछ, उसको पूजा चढ़ा देंगे तो हमारे लिए कर देगा। खुद हम खुद के लिए करें, अगर हर आदमी ये सोच लेता कि हम किसी को ठगेंगे नहीं और हमको कोई ठगे ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, इतना अगर कर देता लोग तो समाज जरूर बदल जाता। लेकिन लोग तो करते नहीं है, हमने देखा। हालांकि ये जगह में ये बात बोलना, बस में चढ़ता है लोग, नौकरीजीवी नौकरी पेशा वाले लोग है, बहुत उनके पास है, वो 14 रुपया बस का किराया, गड़िया से उतर करके न्यू टाउन उतर, कंडक्टर को 10 रुपया दे दिया, वो नीचे उतर जाता है, जेब में 10 रुपया कंडक्टर रख लेता है 10 रुपया। तो सरकार को है जो 14 रुपया ठग दिया, 4 रुपया एक ने बचा लिया, एक ने 10 रुपया कमा लिया सरकार। ये जो छोटे छोटे चीज है, इससे ही कोई नीरव मोदी, कोई विजय माल्या बन जाता है, शुरुआत वहीं से होता है। तो ये आदमी को ये सोचना चाहिए कि हम अन्याय करेंगे नहीं, सबसे पहले बात, दूसरी बात अन्याय को सहन करेंगे भी नहीं। ये अगर हो जाता तो समाज जरूर बदल जाता, लेकिन होता नहीं है, क्या करें। किंतु परिस्थिति जा ताते जेगुलो के अपनी अत अन्याय बोलছেন বা আমরা অন্যায় বলছি অনেকের কাছে সেটা অন্যায় নয়, তখন তাদের যেমন ইতালিতে একটা নিয়ম হয়েছিল যে তুমি যদি খুব ক্ষুধার্ত হও তাহলে খাবার চুরি করাটা অন্যায় নয়, এটা কিন্তু তারা দেশের আইন করেছিল যে তখন তোমাকে পুলিশ ধরতে পারবে না। কিন্তু কাজেই আমাদের যারা যে মানুষ ক্ষুধার্ত, যারা খেতে পাচ্ছে না, তারা যদি খাবার জোগাড় করে কোথা থেকে, সেটা কি অন্যায় বলা যাবে কি? ক্যান ইউ কনসিডার পিপল হু আর ডিপ্রাইভড, ক্যান দে বি রিয়েলি সেড টু বি কমিটিং আ ক্রাইম ওয়েন দে ট্রাই টু গেট ফুড ফর দেমসেলভস এন্ড জাস্ট ট্রাই টু সারভাইভ? আপনি যদি জ্ঞান তপস্বী হন, আপনি যদি বই চুরি করেন, আপনাকে অপরাধী গোনা হয় না, মানা হয় না, এই সমাজ মানে না। আপনি যদি ক্ষুধার্ত যদি করেন, তাও সমাজ কিন্তু আপনাকে, এই যে সমাজের এই যে ইন যে সমাজ কো যে ইতনা বুড়ে জগা মে লা দিয়া, এক সিরে ভুক্কল চাওয়াল দাওয়াল কে লিয়ে নহি,
वो भी भूखे है, लेकिन वो उसका भूख तो समुद्र को खाना चाहते हैं, वो तो आसमान को खाना चाहते हैं, वो तो पहाड़ को खाना चाहते हैं, वो तो करोड़ों करोड़ों लोगों को वंचित करके उसको हड़पना चाहते हैं। वो भूख को हम समर्थन में खड़ा नहीं हो सकते। जो चावल का भूखा है, दाल का भूखा है, उस भूख के लिए अगर कोई चोरी करे तो वो अन्याय नहीं है। चोरी इससे भी और कुछ बड़ा करे, हमने भी किया, हमने होटल में खाना खाए, पैसे दिए नहीं, दौड़ के भागे। आपका पुस्तक, ये पुस्तक में आएगा वो चीज, वो कहानी आप पढ़ेंगे। क्या करते हैं हम, दो दिन तक खाए नहीं खाना, और हम सोच रहे हैं कि आज अगर एक दिन और बीत जाए हमारे शरीर और कमजोर पड़ जाएगा। आज तो मैं पैर का ऊपर में खड़ा हूँ, कल खड़ा नहीं हो पाएंगे, परसों दिन लेट जाएंगे और उसके बाद हम मर जाएंगे। तो हम खाना खाए होटल में और पैसे दिए नहीं, दौड़ के भाग गए। हमने बेहिचक उस बात को लिखा भी इस तरह की। आपको जान के भी और एक बात बता दूं, अब वो इंसान बहुत नमन करता हूं, गुजर गए। अब वो अरे नाम भी उनका भूल गया, वो बहुत बड़े अच्छा गायक थे, बहुत अच्छा गाना गाते थे, गणेश सिंह थे, वो राम ठाकुर आश्रम के पास रहा करते थे। नाम याद आएगा तो मैं बता दूंगा आपका, कोई बात नहीं, कहानी सुनाइए। ट्रेन से जा रहे थे और हाथ ऐसे उनका बाहर था और उनका घड़ी हाथ में था, हमने वो घड़ी छीन लिया था, लेकिन भग गए। और हमारे पास कुछ लड़का भी छोटा मोटा रहा करते थे, छोटे छोटे, उनको भी खिलाना था, हमको भी खाना था, तो उन घड़ी उड़ी बेच करके हमने खा लिया, क्योंकि उस समय हमारे पास और कोई चारा नहीं था। हम तो मंदिर से भी पैसा चुराए, जादवपुर स्टेशन के पास जो मंदिर था उसमें से भी लिए, 8B बार्टन रोड जो रखते हैं ना पैसा, थाली टाइप का एक, कितने बार वहां से भी लिए। और भगवान को बोल दिए कि कभी मेरे पास पैसा आएगा तो लौटा दूंगा, प्रभु आप ही दे, आप ही बात माफ दे। तो वो घड़ी ले लिए। उसके बाद में जब ये भूख का समय जब गुजर गया, हम रिक्शा चलाते थे, एक दिन हमारे रिक्शा में उन्होंने सवार हुई गड़िया से, थोड़ा पीते पीते थे, गड़िया से आ रहे थे, तो राम ठाकुर आश्रम एक भी मोड़ से बजा घूमना पड़ता है, तो वहां तक आते आते हम उनको बोला कि एक गलत काम बोलिए और पाप बोलिए, अन्याय बोलिए, हमने कर दिया था। तो क्या आपका घड़ी हम छीन लिए थे, आप ट्रेन से आ रहे थे, आपका घड़ी हम छीन लिए थे, उस समय हमारे पास कोई 40 रुपए उसको बेचे भी थे, और हमारे पास हमारे 8-10 लड़का वो भूखे थे, तो उसको खिलाने के लिए हमारे पास और कोई उपाय नहीं था, तो किए थे। तो अभी आप हमसे बदला ले सकते हैं, आप अगर चाहें तो हमको आप पुलिस में पकड़वा सकते हैं, और जो भी आप 2-4 झापड़ मारना चाहे, जो भी करना चाहे करें। यही भी बोले गाड़ी रिक्शा ला के रुक दिया, हम बोला हम किधर जाएंगे बोलिए, सीधा जाएंगे तो जादवपुर थाना, बाया तरफ मोड़ जाएंगे तो आपका घर, किधर जाएंगे बोलिए। तो उन्होंने हमारे पीठ को थपथपाया और बोले नहीं अरे क्या जहाँ चाहते। तो उनका नाम याद आ रहा है, कहीं कहीं कोई पुस्तक में लिखा भी उनका नाम। तो ये जो समय था, उस समय हमको जीना है, जिंदा रहना है। आप उनका घड़ी कितना कीमती, बहुत कीमती, उनका पिताजी का देवा घड़ी था वो, लेकिन हम हमारे पास 40 रुपया बहुत था उस समय, वो फेवर लेबर घड़ी था। लेकिन क्या करते उस समय, क्या हमारे तो इतना मजबूरी था कि हम वो ना करते तो उस रात को हमको भूखा, हमारे हम और हमारे साथ छोटे छोटे 8-10 लड़कर रेलवे स्टेशन में सब रहा करते थे, किसी का माँ नहीं है, किसी का बाप नहीं है। तो ये जो हम, आप इसको क्या बोलेंगे, अपराध किया तो हम, लेकिन हम मान रहे हैं कि वो अपराध हम नहीं किया, वो अपराध हम मानते नहीं है। अभी अपराध तो वो होता है कि अगर हम उनको करोड़ों रुपया गरीबों को छीन लिया होते, वो उसको अपराध माना जाएगा। मजदूर को काम करवाया कहीं पर और उसको मजदूरी मिलना चाहिए 15 रुपया, हमने दिया उनको 10 रुपया, वो 5 रुपया हम ले लिए, उसमें हम जुआ खेले, दारू पिए, वो पाप, वो अन्याय है। हम मुद्दे से भटक तो नहीं रहे हैं, उल्टा सीधा इधर उधर,
हम मुद्दे से भटक तो नहीं रहे, हम मुद्दे से इधर उधर भटक तो नहीं रहे। नहीं नहीं आप... सही है। नहीं नहीं मैंने सोचा कि आप कह रहे थे कि नहीं भटक रहे हैं। हाँ तो आपसे ये भी पूछना है, बोई लिखे साहित्य साहित्यर माध्यमे कि এসবে পরিবর্তন আসবে? আপনি দলিত সাহিত্য একাডেমি তৈরি করেছেন পশ্চিমবঙ্গে, তার আপনি এখন সভাপতি, আপনাদের কি পরিকল্পনা? This Dalit Sahitya Academy that you have created, what are your plans there, and will that bring about a change in any way, all the books that will get written? समाज में पहले जो कुछ भी था आज भी सभी कुछ है, बदला तो कुछ, लेकिन आप भी मानेंगे और भी लोग मानेंगे कि ये लेखन के कारण हम लोग जब लिखने आए तो कुछ लोगों में जागरूकता तो जरूर आए, लोग तो सोचने के लिए विवश तो हुए। एक दलित राइटर बंगाल का कहाँ पढ़ा है खुदीराबाद, उसका पुस्तक अमेज़न तो छाप रहा, हम जैसे लोग आप जैसे लोग तो पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं? आप पढ़ रहे हैं लोगों को पढ़ने के लिए प्रेरित भी कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं कि आप सोचते हैं कि इसमें सत्य है, और वो जो लोग पुस्तक पढ़ रहे हैं वो लोग हमारे खुल करके पीछे आके खड़े भी हो जाते हैं, धीरे धीरे इसका तादाद बढ़ा भी। अब चारों तरफ देखिए, बंगाल का ही नहीं, अब इंडिया में सब तरफ देखिए कि जागरूक लोगों का तादाद थोड़ा बहुत बढ़ा है, और इसलिए बढ़ा है कि हम लोग लिखना शुरू किए। तो समाज लिख करके हम परिवर्तन नहीं कर सकते, लोगों को सचेत करने के लिए हम थोड़ा सा प्रयास कर सकते हैं, और समाज को परिवर्तन कर सकता है उन जागरूक लोग जो मैदान में उतार आएगा कि इन समाज को बदलने के सिवा हमारे सामने कोई चारा नहीं, इसको बदलने के ही हम दम लेंगे, तब हो सकता है। पुस्तक को पढ़ा, हाय हाय किया, बहुत बुरा हुआ, फिर पुस्तक को रख दिया, तो नहीं हो सकता। और अपना एकेडमी की काज करते हैं? दलित साहित्य एकेडमी में मेरे ऊपर जिम्मेदारी सौंपा गया था, मैं थोड़ा बहुत काम किया था। 17 हमारा योजना रहा कि हम दलित लेखकों को एक बहुत बड़ा लाइब्रेरी बनाएंगे, उसमें दलित जीवन पर आधारित दलित लेखक द्वारा लिखे गया या गैर दलित द्वारा, वो सब पुस्तक रखेंगे। दलित लेखक जो अच्छे लिखते हैं उनको लिखाई प्रकाश की कोई माध्यम नहीं है, हम उसको वो माध्यम बना देंगे, हम उसको पुस्तक ऐसे ऐसे 17 योजना हमारा था, पत्रिका निकालेंगे। लेकिन ये चुनाव में खड़ा होने के लिए हमें उन दलित साहित्य अकेडमी को त्याग देना पड़ा, पदत्याग करना पड़ा, रिजाइन देना पड़ा। कानून में ऐसा प्रावधान है कि हम वहां रह करके चुनाव में नहीं खड़ा कर, एक छोटे मोटे नौकरी भी किया करते थे आपको मालूम है, वो भी थोड़े और भी कई जगह में हम रहे, वो सब छोड़ना पड़ा। अभी दलित साहित्य अकेडमी कोई कानूनी अड़चन ना हो, अगर हमें फिर से दोबारा उन जिम्मेदारी को सौंपा जाए तो जो 17 काम हमने जो सोच के रखे थे, योजना बनाए थे, उनको पूरा करने के लिए चीत और प्रयास करूंगा, और आगे चल के देखूंगा कि इन दलित को चेतना जागरूक करने के लिए और भी क्या क्या किया जाए। धन्यवाद मनोरंजन दा, আপনার এখন এই যে অন্তত গত সামনে 5 বছর যে কাজগুলো করবে তার জন্য আমাদের শুভকামনা, এবং আমাদের সাহায্য যদি কিছু চান অবশ্যই বলবেন। আপনাদের সাহায্য তো লাগবেই, আপনাদের সাহায্য তো লাগবেই। पहली बात तो आप लोग ये काम कीजिए हमारे ओर से, आपका आप लोग चाहेंगे तो ये हमारे बात को दुनिया भर में आप पहुंचा सकते हैं, इतना ताकतवर आप है। एक तो हम लोग दलित के लिए जो भी काम कर रहे हैं उसको भी, और बालाघाट जिन क्षेत्रों के लोगों ने हमें इतना प्यार दिया, मोहब्बत दिया, जहाँ के लोगों के लिए हम काम कर रहे हैं, जो भी कुछ काम अच्छे आपको लगे कि हाँ ये हमारे हम तो आपका आदमी है ना, बहुत दिन से आप हमारे मित्र हैं, जो भी काम हमारे अच्छे लगे वो काम थोड़ा आप सब जगह पहुंचाने के लिए आप लोग का ओर से प्रयास उठाइए, ताकि देख करके लोग को और भी जो राजनेता है वो भी उसको भी लगे कि आम जनता के हित के लिए क्या करना चाहिए, और एक विधायक कैसा होना चाहिए। विधायक ये नहीं कि बहुत कीमती कीमती कपड़ा लत्ता पहन लिए, बहुत कीमती एक गाड़ी रख लिए, ये नहीं होता।
आम लोगों की सेवक है, उन्होंने हमें सेवा करने का मौका दिया, ये भूलना नहीं चाहिए। तो वो भी आप लोग थोड़ा कर सकते हैं, लोगों को दिखा दे। ये देखो मैंने, हमारे विधायक मैंने तो देखा कि आप खुद भी खाना पका रहे हैं उनके लिए। हाँ, वो लोग, हम रसोइया है और हमारे खाना, हाथ का खाना कैसा, हम कैसे बनाते हैं, वो भी बोला कि आप एक बार बना के हम लोग को खिला। तो हमें लगा कि ठीक है भाई, हम जब रसोइया है तो हम एक बार बना के दें। हाँ, ये हमने ज्यादातर नहीं देखा कि यही कुछ खाना बना रहा है लोगों के लिए। लोग बना दे बल्लागर के लोग हमें एमएलए मानता ही नहीं है, हमें भाई मानता है, दोस्त मानता है, मित्र मानता है। आज सवेरे की एक बात है, आज सवेरे की हम लोग आ रहे थे रास्ते से, सवेरे निकले थे थोड़ा टहलने के लिए, हमारे अंगोछा है था नहीं, लोग हमें पहचान नहीं पाए कि एमएलए। एक हमारे पंचायत प्रधान साथ में रहा, तो कुछ ग्रामीण वहां बैठे थे, हम जाके वो लोग प्रधान को बुलाए, कोई अपना निजी समस्या के बारे में बात करेंगे, हम भी पास पाछू में जाके खड़ा हुए, हमारा आगोचा नहीं है, हमें बोला आप जाओ आप जाओ, हमसे प्रधान से बात करना है हमारा, आप जाओ आप जाओ। तो वो एमएलए इस तरह हमारे हमारे चेहरा में भी कुछ ऐसा एमएलए टाइप का नहीं है, और सबसे ज्यादा तो आगोचा नहीं है। तो हम यहाँ एमएलए बनने आया भी नहीं, लोगों का दोस्त बनने आया, और लोगों ने इतना प्यार दिया, इतना अपना लिया हमें, कि हमें लगता नहीं कि कोई हम तुपचंद बने। और कैसे तुपचंद बना जाता हमने कभी सीखेंगे भी नहीं, सीखना भी नहीं चाहेंगे। किंतु मनोरंजन दा दुटो जिनिस आमरा किंतु चाहिबो ना जे आपनार कथा बोलार बा लेखार जे धरनटा सेटा राजनीतिते एसे बदले गिये আর সবার মতো হয়ে যাক, আমি জানি হবে না তাও বলে রাখছি। আর দু নম্বর হচ্ছে যে আপনার বই কিন্তু লিখে যেতে হবে, বইয়ের জন্য আমরা কিন্তু প্রত্যাশায় রইব, উই উইল কিপ ওয়েটিং ফর ইওর বুক এন্ড উই উইল কিপ এক্সপেক্টিং টু হিয়ার ইউ টক লাইক ইউ অলওয়েজ ডু এন্ড নট লাইক পলিটিশিয়ানস ডু। একটু সামলে থোড়া সা সামাল লেতে হ্যায়, 6 মহিনা আমি মোলাত দিজে, 6 মহিনা কে বাদ সে ফির মে পহলে জেসা উতনা তো জ্যাদা নেই লিখ পাউঙ্গা, लेकिन साल में एक पुस्तक तो जरूर मैं लिखूंगा, इतना तो आपको वादा हम कर ही सकते हैं। थैंक यू, छोटे छोटे पत्रिकाओं में। थैंक यू मनोरंजन दा, थैंक यू। इट हैज बीन एन एब्सोल्यूट ऑनर एंड प्लेजर फॉर ऑल ऑफ अस टू हैव यू हियर एंड हियर यू स्पीक। अरुणावा, thank you for your insight and warmth. Thank you all for being a great and appreciative audience as always. As you're all aware, the grave repercussions of COVID-19 have set us back in ways that we could not ever have imagined. In our efforts to help recover from the devastating impact suffered by the arts, Teamwork Arts launched Art Matters in 2020. Through which we've been working towards creating awareness about the current reality of artists across India affected by the pandemic and developing support channels to help them. With the onset of this vicious second wave, artists and artisans across the country again face unprecedented and heartbreaking challenges. We have launched an emergency fund to provide them with a range of resources from food and rations to healthcare and medicines. You can make a difference by contributing. We encourage you to please contribute by pressing the contribute button on your screen. On behalf of us all, stay safe and please stay double masked. And we look forward to seeing you next week on the 17th of June at 7 p.m. with our next session. The best of Manu Bhandari, Vidya Pradhan and Rachna Yadav in conversation with Poonam Saxena. Good night. See you then.